दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में विपक्षी दलों की बैठक जारी है। चंद्रबाबू नायडू की अध्यक्षता में चल रही इस बैठक में कांग्रेस, एसपी, बीएसपी, सीपीएम, आरजेडी समेत कई विपक्षी दलों की नेता मौजूद हैं। इस दौरान ईवीएम और वीवीपैट में गड़बड़ी को लेकर चर्चा होगी। बता दें कि आज सभी विपक्षी दलों के नेता कुछ ही देर में चुनाव आयोग से मिलकर ईवीएम में गड़बड़ी के मामले पर चर्चा करेंगे। गौरतलब है कि नायडू ईवीएम में कथित गड़बड़ी को लेकर काफी दिनों से चुनाव आयोग से शिकायत करते रहे हैं। उन्होंने सोमवार को भी अपना विरोधी स्वर तेज रखा और कहा कि राजनीतिक दल ईवीएम की सुरक्षा में लगे हैं, क्योंकि ऐसी अफवाह है कि फ्रीक्वेंसी की मदद से ईवीएम में स्टोर डेटा को बदला जा सकता है। ईवीएम मशीन पर सवाल उठाने को लेकर 21 राजनीतिक दल आज चुनाव आयोग पहुंचेंगे। हम तस्वीरों में आपको दिखाएं, चुनाव आयोग में पहले से ही तैयारी पूरी कर ली गई है। सीआरपीएफ के जो जवान हैं, इन जवानों को यहां पर मुस्तैद कर दिया गया है, क्योंकि चंद्रबाबू नायडू और अन्य जो विपक्षी दल हैं वो चुनाव आयोग में पहुंचेंगे और अपनी शिकायत दर्ज करेंगे। वीवीपैट से जो काउंटिंग है वोटों की गिनती कराने के लिए मांग है और करीब 2 से ढाई बजे के आसपास ये तमाम दल यहाँ पर पहुँचेंगे, जिसको लेकर पुलिस ने पूरी तरीके से अपनी कमर कस ली और चुनाव आयोग के बाहर भारी मात्रा में पुलिस बल को तैनात कर दिया गया। चुनाव आयोग के दफ्तर पर हम मौजूद हैं और यहीं पर जो तमाम राजनीतिक दल हैं वो आज पहुँचेंगे और अपनी जो शिकायत है उस शिकायत को दर्ज कराएंगे। फिलहाल अब देखना होगा कि चुनाव आयोग कितना सीरियस इस शिकायत को लेता है, क्योंकि देश की बात की जाए तो कई राज्यों से, कई जिलों से इस तरीके की तस्वीरें सामने आई हैं, विरोध सामने आया कि ईवीएम मशीनों से छेड़छाड़ की जाएगी। सोशल मीडिया पर भी कई तस्वीरें वायरल हैं। फिलहाल इस मीटिंग के बाद किस तरीके का निष्कर्ष चुनाव आयोग लेता है वो देखना होगा। कैमरामैन सुमित के साथ अमित चौधरी, जनतंत्र टीवी, दिल्ली।